यदि आपकी खुद की 5 करोड़ की बेंटली है तो क्या आप उसे लोकल गैराज में देते? ये सोच के बाहर है, लेकिन मुंबई में किसी ने ऐसा किया है। फेसबुक पर शेयर की गई कुछ तस्वीरों में मुंबई के गैराज के सड़क के किनारे एक बेंटली बेंटेगा पार्क की गई है। तस्वीरों से स्पष्ट है कि कार मरम्मत कार्य के लिए वहां आई थी, क्योंकि इसमें इसकी फ्रंट ग्रिल और फ्यूल फिलर कैप गुम है। पूरी घटना पर कोई अधिक जानकारी उपलब्ध नहीं है। हम उम्मीद करते हैं कि बेंटली इस पर एक बयान जारी करे, क्योंकि ये हर रोज नहीं है कि 5 करोड़ की कार मरम्मत के लिए सड़क के किनारे में गैरेज में आती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करें। ऑटो अड्डा चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट करके हमें बताएं।